तो फ्रेंड्स मु रोशन ओडिया टेक क्रिएटर यूट्यूब चैनल को मु स्वागत करुच्ची। तो भाई मैंने आपण को आज केमिति आपण माने घरे बसी आपण माने जोंठी भी तांती केमिति आपण को ट्रेन टिकट और फ्लाइट टिकट केमिति बुक करि परिबे सेतिर आज आपण को इंफॉर्मेशन देबा को जाउची। तो भाई मैंने वीडियो को लाइक करी सब्सक्राइब कर देबे। चलो तो वीडियो को स्टार्ट करबा। वीडियो को देखिबा पूर्व सब्सक्राइब करदेवे और घंटी बटन को ऑल करदेवे जेमती आपन को प्रथम। तो फ्रेंड्स आपन को प्ले स्टोर को देखे जी केमिति एप्लिकेशन को डाउनलोड करेंगे। तो फ्रेंड्स देखि पारथबे मु आसी गली तो देखि पारथबे IRCTC बोली गोटे ऐप अछि सेटा को इंस्टॉल करेबे। तो भाई माने मु इंस्टॉल करछि ताको ओपन कर देउछि। तो ओपन कर दिला परे केमिति आपन डिटेल इनफॉरमेशन हमको दे देउछि। तो भाई मैंने देखि पारथबे लोडिंग आपको देखे देउछि केमिति केते हेबो जे केमिति कणा हेबा सब डिटेल कहि देउछि। तो भाई मैंने टिके लोडिंग में तो फ्रेंड्स देखि पारथबे IRCTC बोली गोटे अछि। तो वेबसाइट खुलिबा 12 तारीख को। तो भाई मैंने आज देखि पारथबे 11 तारीख। तो 11 तारीख मंडे। तो फ्रेंड्स आसी आपण पहला आसी करे एठारे अकाउंट बनाइबा को पड़िबो। तो भाई माने अकाउंट बनैबा को हेले आपण को पहला रजिस्ट्रेशन यूजर को क्लिक करबा को पड़िबो। तो भाई माने पहला आपण को मोबाइल नंबर देबे तापर ईमेल आईडी देबे। तो फ्रेंड्स कमा चाहिए गोटे एड आसी गला। तो मोबाइल नंबर ईमेल आईडी देबे यूजर नेम देबे जेमिति मलय 143123 एमिति गोटे देबे। हमको 6 डिजिट रो पासवर्ड देबो को पड़िबो। तो कंफर्म करबा को पड़िबो। तो भाई माने आपन को नाम देबे मिडिल नाम देबे और लास्ट नेम देबे आपन को डेट ऑफ बर्थ देबे। और आपन इंडिया से हो तो इंडिया रो कंट्री चूज करिवे। आंसर में बोलछे तमे व्हाट इज योर पार्ट नेम बोलछी व्हाट वाज द नेम ऑफ योर फर्स्ट स्कूल। तो भाई मैंने जेनटाले गोटे दे देवे। तो भाई मैंने एटा दे दूची आंसर लिख देवे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखि पारथबे आपन गवर्नमेंट दीजे पब्लिक करबा को पड़िबो अदर भी करि परिबे देखि पारथबे। तापर तलर देखने से आइकन को तो भाई माने ऊपर आइकन को क्लिक करबा को पड़िबो। तो तापर नेक्स्ट करबा को पड़िबो। नेक्स्ट करा पर आपन रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हेले भी आपन यूजर आईडी और पासवर्ड देकरी लॉगिन करि पारबे। लॉगिन करी सारी पर केमिति आपन करबा को पड़िबो देखंतु। तो भाई माने आपन को जीवन पड़िबो आपन को 12 तारीख रु स्टार्ट हेबो। तो भाई माने रजिस्ट्रेशन भी स्टार्ट करि पारबे 12 तारीख रु। तो भाई माने रजिस्ट्रेशन करबा को क्लिक कर देबे और पेमेंट कर देबे। तो आज हो नहीं सेति पय मोर लिंक नहीं। तो फ्रेंड्स आपन को टिकट को कैंसिल करबा को हेले आपन देखि पाथबे कि टिकट कैंसिल टिकट बोली अछि जे क्लिक करी कैंसिल टिकट करि पारिबे। तो फ्रेंड्स कैंसिल टिकट तापर माय बुकिंग आपन को बुकिंग एड्रेस सब जानिबा पय तमे बुकिंग करछ कि न करी जानिबा पय केमिति देखिबो। तो एठारे जानि पारिबे। तो भाई माने आइरो एते थिला रहुछि धन्यवाद एंड बाय बाय।